हेलो दोस्तों, अब टाइम आ चुका है अपनी ओला S1X थर्ड जनरेशन की चेन को क्लीन करने का। तो चलो करते हैं अब चेन को क्लीन। इसके लिए अपन को सबसे पहले इसके चेन कवर खोलना होंगे, जो कि 4 एलन की बोल्ट से कैसे होते हैं। 2 ये हैंगे और 2 आगे होते हैं। उन्हें खोलने के बाद इसके चेन कवर बाहर आ जाते हैं। चलिए मैं इसके चेन कवर खोल लेता हूँ, फिर आपको बताता हूँ कि कैसे इसको क्लीन करते हैं। यहाँ मैंने इसके चेन कवर खोल लिए हैं। दोस्तों आप देख सकते हैं कितनी गंदी हो रही है चेन, कितने इसमें कीचड़ जमी हुई है। अब इसे सबसे पहले फुल वॉश करा लेते हैं। मैंने इसकी चेन के ऊपर पेट्रोल की चिंदी फेर दी थी, उसके बाद मैंने इसे वॉश कराई है। आप भी कर सकते हैं ऐसा। अब इसे लुब्रिकेंट डाल लेते हैं। मैं इसमें रोलन का चेन लूप डाल रहा हूँ। अब ये देखिए दोस्तों, चेन पे अपन ने लूप डाल दिया है। अब इसकी चेन बिल्कुल क्लीन हो गई है और बिल्कुल स्मूथ चलेगी, अब कोई आवाज़ नहीं करेगी। आप भी ऐसी कर सकते हैं।